इस बल्किंग शेक को पी लेना तो आपका वेट गेन होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि मैंने खुद 40 केजी से 59 केजी तक अपना वेट गेन किया है। ये शेक की रेसिपी कहीं खो ना जाए, इसलिए मेरी वीडियो को सेव कर लेना। इसके लिए सबसे पहले आपको 2 बड़े बनाना चाहिए, 2 चम्मच डार्क चॉकलेट पीनट बटर, 3 से 4 खजूर, 5 से 6 काजू, 5 से 6 बादाम चाहिए आपको, 2 अंजीर चाहिए और 100 ग्राम ओट्स जरूर ऐड करना। इससे आपकी बल्किंग बहुत ही फास्ट हो जाएगी। और 500 ml मिल्क को ऐड करके इसका शेक बनाकर पीना स्टार्ट करो। मैं गारंटी देता हूँ मेरे भाई, आपका वेट गेन होने से कोई भी नहीं रोक सकता। और ऐसी ही गेनिंग से रिलेटेड वीडियो के लिए अपने भाई को फॉलो जरूर कर ले।